चेक इंजन लाइट ऑन। ये बेसिकली चूहे ने कुतरा हुआ है, ये चूहे के पैरों के निशान है। तो गाइस इसमें ये सारे कोड आए हैं, इसके चारों स्पार्क प्लग खोल दिए हैं, ठीक है। बस इस पे ये फ़र्क है कि इस पे मर्सिडीज़ की मार्किंग मिलेगी क्योंकि ये डायरेक्टली मर्सिडीज़ को सप्लाई होती है। What's up people, welcome back to the channel and welcome back to another video. So guys, today we have a Mercedes, as you can see behind me. So this is Mercedes GLA 200 पेट्रोल वेरिएंट है और ये एक तरह से घर की गाड़ी समझो इसको, अपने मतलब घर की समझ लो, नोन बहुत ही क्लोज है हमारे, उनकी गाड़ी है। तो इसमें प्रॉब्लम है इंजन मिसफायरिंग की। एक सिलेंडर है, हो सकता है दो सिलेंडर, कुछ ना कुछ, क्योंकि गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है। मतलब मेरे को बैठने से ही पता लग रहा है कि एक सिलेंडर है, दो सिलेंडर नहीं चल रहे हैं, मिसफायर हो रही है। तो अगर आपको गाड़ी दिखाता हूँ, अंदर बैठ के अगर आपको स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ, फिर उसके बाद गाड़ी को स्कैन करेंगे एंड लेट्स सी कि इसमें क्या फॉल्ट कोड आता है। सो पीपल, हियर इज द कार मर्सिडीज GLA। तो अभी बैटरी ऑन है, स्कैनिंग चल रही है, अब तक तो कंप्लीट हो गई होगी। बट बिफोर आई शो यू कि क्या कोड आया, अभी तक मैंने भी नहीं देखा। मैं एक बार गाड़ी स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये देखो गाड़ी स्टार्ट हो गई है, बट ऑब्वियसली अब आपको वीडियो में पता नहीं लग रहा, लेकिन गाड़ी वाइब्रेट कर रही है। इंजन साउंड बहुत अजीब सा आ रहा है, ऐसे पक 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 कर रही है, ठीक है। प्लस एज यू कैन सी चेक इंजन लाइट ऑन है। तो RPM वैसे स्टेबल है, लेकिन गाड़ी मिसिंग मार रही है। ये गाड़ी में बैठ के आपको फील हो जाएगा, ऑब्वियसली वीडियो में ये चीज़ पता नहीं चल सकती। एंड RPM भी हल्का हल्का फ्लक्चुएट कर रहा है, बहुत हल्का है, मतलब वो वीडियो में नहीं आएगा। तो स्कैनर ऑलरेडी ये देखो लगाया हुआ है, ठीक है। बट बिफोर वी स्कैन आई शो यू द कोड। गाड़ी बंद करते हैं। एक चीज़ मुझे आपको और दिखानी है, लेट मी शो यू। सो ये देख रहे हो, ये बेसिकली चूहे ने कुतरा हुआ है। तो ये पहले का है, दिस इज़ नॉट न्यू। ये पहले भी यहाँ पर सर्विस के लिए आई थी, तो ये पहले भी इसमें यहाँ पे था, बट दैट इज़ ओके, क्योंकि वो कह रहे हैं चूहा आया था, बट देन उन्होंने मर्सिडीज से पूरा चेकअप कराया था एंड नथिंग वाज रॉन्ग, ठीक है। बट चेक दिस आउट, क्या आपको ये निशान दिख रहे हैं? ये चूहे के पैरों के निशान है एंड दीज आर फ्रेश। ये देखो, ये सारे फ्रेश हैं। गाड़ी 2019 वेरिएंट है और सिर्फ 13,000 किलोमीटर चली है, 13,800, एंड इसमें मिसिंग की प्रॉब्लम आ गई है। तो अब देखते हैं, स्कैन कर लिए गाड़ी, क्या कोड आता है। तो गाइस इसमें ये सारे कोड आए हैं। द एक्चुएशन ऑफ इग्निशन कॉइल 4 हैज़ एन इलेक्ट्रिकल फॉल्ट और ओपन सर्किट। तो इग्निशन कॉइल 4 में 4 नंबर के सिलेंडर की जो इग्निशन कॉइल है, ओपन सर्किट का मतलब है तार शायद कहीं से कटी हुई है या तो कॉइल ही ख़राब है, ठीक है। कंबशन मिसफायर हैज़ बीन डिटेक्टेड। ऑब्वियसली जब कॉइल नहीं चलेगी तो मिसफायर डिटेक्ट होगा। कंबशन मिसफायर सिलेंडर 1 हैज़ बीन डिटेक्टेड। तो नंबर 1 सिलेंडर भी मिसफायर किया है, ठीक है, और नंबर 4 का भी दिखा रहा है। एंड कंबशन मिसफायर ऑफ सिलेंडर 4, ये देखो, ये 4 का भी आ गया, हैज़ बीन डिटेक्टेड, ये आ रहा है। प्लस द स्टार्टर बैटरी हैज़ एक्सेसिव रेजिस्टेंस, ये आ रहा है। तो गाइस अब इसके एक बार स्पार्क प्लग चेक करते हैं। पहले सारे स्पार्क प्लग खुलवाते हैं और चेक करते हैं वो सही है या नहीं है। उसके बाद जो इग्निशन कॉइल ये दिखा रहा है जिसका मिसफायर और ओपन सर्किट, फिर उन्हें चेक करेंगे एंड देन आई विल अपडेट यू कि आगे फिर हम क्या करते हैं इसमें। ओके गाइस, तो ये रहे रंजीत भैया, ये देखो ये लग गए हैं इसकी खोला खाली करने। तो बेसिकली अब इसके स्पार्क प्लग खोल के चेक करेंगे और इग्निशन कॉइल हम चेक करते हैं। तो इंजन कवर हटा दिया है, फिर सारी पाइप्स वगैरह खोलनी पड़ेंगी बिकॉज ये लगी हुई हैं इसकी इग्निशन कॉइल्स, फिर 1 2 3 एंड 4। तो ये देखो कितना तामझाम इसका एक खोलना पड़ता है इग्निशन कॉइल तक पहुंचने के लिए। तो गाइस ये रही 4 इग्निशन कॉइल, 1 2 3 4, इन्हें खोलते हैं, फिर स्पार्क प्लग चेक करते हैं। इसकी ना रंजीत भैया साथ साथ वायरिंग भी देख लेना, क्योंकि चूहे के निशान थे ना, कहीं कुछ कटा वटा ना हो। ओके पीपल, सो इग्निशन कॉइल चारों खोल दिए हैं एंड यू कैन सी द स्पार्क प्लग, ठीक है, इन्हें भी अभी खोल रहे हैं। तो एक इग्निशन कॉइल तो वी थिंक कि डेफिनेटली ख़राब है, वो नीचे अलग रखी हुई है, बाकी 3 ये पड़ी हैं, ठीक है।
बाकी अगर स्पार्क प्लग खोलते हैं उन्हें भी अच्छे से चेक करते हैं एंड देन विल सी कि क्या करना है। 5 minutes later. सो गाइस इसके चारों स्पार्क प्लग खोल दिए हैं। तो वैसे गंदे हुए हैं बट ठीक लग रहे हैं, तो इन्हें एक बार साफ़ करके लगाते हैं एंड ये मोस्ट प्रॉब्ली ठीक ही हैं, तो हम इन्हें वापस रीयूज़ करेंगे। इन्हें साफ़ करके लगाते हैं। तब तक इग्निशन कॉइल जो जिस पे हमें मेन डाउट जा रहा है कि वही ख़राब है, उसका अगर प्राइस पता करते हैं, फिर क्लाइंट से अप्रूवल लेके वो मंगवाते हैं। इनिशियली एक लगा के देखेंगे, बट बिकॉज 2 सिलेंडर का मिसफायर था तो हो सकता है कि एक और ख़राब हो, तो फिर उसके बाद हो सकता है कि एक और मंगानी पड़े। तो पहले रेट पता करते हैं, फिर उसके बाद आगे प्रोसीड करेंगे। सो गाइस स्पार्क प्लग तो साफ़ करके वापस लगा दिए। ओके गाइस, तो अपडेट ये है कि स्पार्क प्लग साफ़ करके लगा दिए हैं, एज यू कैन सी वापस अंदर फिट कर दिए हैं। तो वैसे तो मैं अंदर बैठा था, मेरे को वीडियो बनानी थी, साफ़ करके आपको दिखाने थे, बट मुझे पता नहीं था इन्होंने लगा दिए, तो अब मैं खुलवा नहीं रहा। अब इग्निशन कॉइल वापस से लगा रहे हैं, जो सही हैं वो वापस लगा रहे हैं। बाकी हमने क्वारी डाली हुई है, इसकी पार्ट नंबर फ़ोटो वगैरह भेज दिए है। जैसे ही प्राइसेस एंड अवेलेबिलिटी आती है फिर देखते हैं। सो गाइस अब हमने कॉइल्स लगा दिए हैं, गाड़ी स्टार्ट है बट अभी भी मिसिंग कर रही है। तो अभी मैंने इसके फॉल्ट कोड जितने भी थे वो सब डिलीट कर दिए थे। तो एज यू कैन सी चेक इंजन लाइट जा चुकी है, बट गाड़ी अभी भी मिसिंग कर रही है। तो अब मैं वेट कर रहा हूँ कि कब चेक इंजन लाइट वापस आएगी, ताकि कि वही वाली कॉइल है कि नहीं। तो अभी तक देखो चेक इंजन लाइट इसकी आई नहीं है। तो मैं एक बार स्कैनर से जो है रीड फॉल्ट कोड फिर से करता हूँ। स्कैनर मांग रहे हैं। ये देखो अब आ गया कॉइल 4 का फिर से। तो अभी हमने ये 1 में लगाई थी, तो अब ये 1 दिखा रहा था, अब हमने वापस 4 में लगाई है तो 4 आ गया। इवन दो चेक इंजन लाइट अभी तक आई नहीं है, बट इट्स कंफर्म्ड कि एक कॉइल जो है इसकी वो ख़राब है। और इनटेक एयर प्रेशर का इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने उसका वो सेंसर निकाला हुआ है, उसकी जो ऊपर की पाइप है वो खोली हुई है, बिकॉज कॉइल निकालने के लिए आपने देखा था हमने खोला था शुरू में। तो इसको एग्जिट करते हैं एक बार। ये देखो आ गई चेक इंजन लाइट भी आ गई। सो नाउ इट्स कंफर्म्ड एक कॉइल ख़राब है, कॉइल का पता करते हैं और मंगाते हैं। 2 days later. सो पीपल दिस अपडेट इज़ आफ्टर 2 days बिकॉज कल गैरेज का ऑफ था। तो फाइनली इसकी दूसरी इग्निशन कॉइल जो है वो आ गई है। ये देखो डेल्फी की। तो डेल्फी इज़ जेन्युइन, मतलब जेन्युइन इस पर मर्सिडीज़ का मार्क तो नहीं होगा जो हमने मंगवाई है, बट जो जेन्युइन है वो भी डेल्फी ने ही बनाई है। वो भी मैं आपको दिखा सकता हूँ इस पे। ये देखो यहाँ लिखा है, वेट मैं एक बार फ्लैश ऑन कर लूँ। ये देखो डेल्फी, ठीक है। बस इस पे ये फ़र्क है कि इस पे मर्सिडीज़ की मार्किंग मिलेगी क्योंकि ये डायरेक्टली मर्सिडीज़ को सप्लाई होती है, बट दिस इज़ मेड बाय डेल्फी ओनली। और हमने जो कॉइल मंगाई है सो दिस इज़ ऑल्सो डेल्फी, ठीक है, सेम कॉइल है। इसको लगाते हैं, इसे बस ये रबर की जो पैकिंग है ये उतार के हम इस पे लगा देंगे और फिर अब एक बार गाड़ी को टेस्ट करते हैं। प्लस इसका जो ये बम्पर है ये जैसे मैंने बताया था ये पेंट होना है, तो इसकी प्रेप हो गई है, पेंट आ गया बन के, आज इसका भी काम शुरू कर देंगे। बट द मेन प्रायोरिटी इज़ जो गाड़ी मिसफायर कर रही थी, तो इसको लगाते हैं एक बार कॉइल को और फिर देखते हैं। सो पीपल इग्निशन कॉइल हमने लगा दी है, बाकी अभी इसकी एयर इनटेक की पाइप खुली पड़ी है एज यू कैन सी। तो बिफोर वी स्टार्ट द कार मैं कहा एक बार कोड डिलीट कर लेते हैं। तो स्कैनर लगाया हुआ है, स्कैनिंग चल रही है और ECM के ही 5 कोड आ रहे हैं बिकॉज उस दिन जब हमने करा था टेस्ट। तो एक बार स्कैनिंग पूरी हो जाती है, उसके बाद कोड डिलीट करके फिर स्टार्ट करते हैं गाड़ी एंड देन विल सी। ओके गाइस, फॉल्ट मेमोरी जो है वो क्लियर कर दी है, ठीक है, प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। अभी इसमें जो ये आ रहे हैं ये वही है वेंटिलेशन सिस्टम, जो हमने इसकी पाइप निकाली हुई है, इनटेक एयर प्रेशर, बिकॉज इसका हमने मास एयर सेंसर निकाला हुआ है, तो उसके फॉल्ट कोड आ रहे हैं। बस वो जब वो पाइप लग जाएगी, सेंसर लग जाएगा, तो ये भी चला जाएगा। तो एक बार गाड़ी स्टार्ट करते हैं। सो चेक लाइट फ़िलहाल जा चुकी है, बट ये अभी वापस आ सकती है बिकॉज आई सेड की मास एयर फ्लो सेंसर जो है वो निकला हुआ है। बट फ़िलहाल गाड़ी में मिसिंग जो प्रॉब्लम थी मिसफायर की वो जा चुकी है।
क्योंकि वो चीज़ वीडियो में ऑब्वियसली ऐसे पता नहीं लगेगी बैठ के, बट गाड़ी बहुत वाइब्रेट करती है जब एक सिलेंडर या 2 सिलेंडर गाड़ी के पिस्टन काम नहीं करते। बट इस टाइम कोई वाइब्रेशन नहीं है, ऑल 4 सिलेंडर्स आर वर्किंग, सब कुछ ओके है। तो इसकी पाइप्स वगैरह फिट करते हैं और गाड़ी को यहाँ से निकाल के बाहर खड़ी करते हैं, बिकॉज अब इसका पेंटिंग का काम होगा बम्पर का। तो अब इग्निशन कॉइल के जितने बोल्ट खोले हुए थे हमने वो फिट करते हैं, इन्हें कसते हैं एंड देन इसको लगाते हैं। देखो यहाँ पे लगे होते हैं 2 सेंसर, एक ये रहा। तो यही 2 फॉल्ट कोड थे जो अभी आ रहे थे, और ये है इसकी पुरानी इग्निशन कॉइल। तो इसका इनटेक का पाइप भी लगा दिया है, इन दोनों के कपलर लगा दिए हैं। अब स्कैनिंग करते हैं और बाकी के जो 2 एरर कोड आ रहे थे उन्हें भी हटा देते हैं। सो लेट्स टर्न ऑन द इग्निशन। ठीक है, ये एरर कोड देखो आए हुए हैं, इनको कर देते हैं क्लियर। यस, clear fault memory completed and here we go, no fault codes, एक भी फॉल्ट कोड नहीं है। ठीक है, अब करते हैं गाड़ी स्टार्ट। परफेक्ट। और इसको थोड़ी देर स्टार्ट छोड़ता हूँ मैं, ताकि इसका जो टेम्परेचर है वो वर्किंग टेम्परेचर पे आ जाए। तो अगर कोई प्रॉब्लम होगी, बिकॉज अभी नई इग्निशन कॉइल लगाई है, तो अभी सामने आ जाए, ये ना हो बाद में हो। तो थोड़ी देर इसको टेस्ट करते हैं, देन आई विल अपडेट यू। तो गाइस गाड़ी में चला के आ गया हूँ, गाड़ी में अब कोई दिक्कत नहीं है, मिस फायरिंग एनीथिंग, एवरीथिंग इज़ गॉन, नो चेक लाइट, नथिंग। अब इसके बस पेंटिंग का काम चल रहा है। तो बम्पर इधर से मैंने रगड़ा था, बट वी ऑल्सो लुक कि कहीं और से कुछ स्क्रैचेस वैचेस होते हैं तो हम उसे भी कवर करते हैं जब पूरा पैनल पेंट हो ही रहा है। तो ऊपर ये था और इधर हमें थोड़े से दिखे तो वो भी कर दिया है। तो अब इसका पेंट का काम चलेगा, तो अब मैं आपको तब अपडेट करूँगा जब ये गाड़ी पेंट हो जाएगी, एंड मे बी इसकी पूरी रबिंग पॉलिश भी हो। लेट्स सी, यार बात करते हैं एंड फिर आपको अपडेट करूँगा। हेयर्स एन अपडेट गाइस, मर्सिडीज़ का फ्रंट बम्पर हो गया है पेंट। ठीक है, अब सूखने के लिए छोड़ा हुआ है, एक बार सूख जाएगा उसके बाद इसकी मास्किंग उतार के फिर पूरी गाड़ी की रबिंग है, इसकी पूरी गाड़ी की रबिंग करके कल इसको दे देंगे। एंड ऑब्वियसली इन दी एंड आई विल टेल यू कि टोटल इसमें खर्चा कितना है। ओके पीपल, सो फाइनली गाड़ी हो गई है रेडी, दिस इज द नेक्स्ट डे। एंड आवाज़ थोड़ी डिफरेंट आ रही होगी बिकॉज आज मैं माइक लाना भूल गया, बट एनीवेज आई कैन सी बम्पर हो गया पेंट। यहाँ जगह थोड़ी सी कम है, इसलिए तो मेन जो स्क्रैच था वो यहाँ पे था। ठीक है, अब देखो इट्स ऑल गॉन, लुकिंग ब्रांड न्यू, प्लस पूरी गाड़ी की रबिंग पॉलिश भी हो गई है। सो इट्स लुकिंग रियली गुड। ओके गाइस, सो फाइनली मर्सिडीज आ चुकी है। अब बात करते हैं इसके टोटल बिल की। सो गाइस, इसका जो टोटल बिल बना है इंक्लूडिंग इसकी इग्निशन कॉइल, जो हमने इसका बम्पर पेंट किया, एंड लेबर एंड पूरी गाड़ी की रबिंग पॉलिश भी हुई, तो ये सब कुछ मिला के इसका टोटल बिल बना है 20,500 रुपये इंक्लूसिव ऑफ एवरीथिंग। सो या दैट्स प्रीटी मच इट फॉर दिस वीडियो गाइस, आई विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन, टिल देन टेक केयर, पीस आउट। Come on, get that money, money.